अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और दुआ करता हूँ मालिक आपको और आपके परिवार को हमेशा खुश रखें। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, मैं हमेशा आपको नई और लेटेस्ट जॉब की जानकारी देता हूँ। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में अभी काफ़ी सारी जॉब के बारे में आप लोगों को बताने वाला हूँ। अगर आपको अभी तक कोई जॉब नहीं मिली है और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं अपने चैनल पे लेबर, हेल्पर, मैनेजर, इंजीनियर, सुपरवाइज़र, हॉस्पिटल, रेस्टोरेंट और भी बहुत सारी कैटेगरी की जॉब की जानकारी देता हूं और जॉब दिलाने में आपकी पूरी हेल्प करता हूं। इसमें हम आपसे कोई एडवांस पैसा नहीं लेते हैं और ना ही ओरिजिनल डॉक्यूमेंट हम लेते हैं। तो चलिए देखते हैं कौन कौन सी जॉब आ चुकी है मेरे पास। तो आज के इस वीडियो में सबसे पहली जॉब है, सऊदी का काम है, फोकलिफ्ट ऑपरेटर चाहिए। अगर किसी के पास इंडिया का एक्सपीरियंस है तो भी चलेगा। अगर गल्फ़ की किसी कंट्री का एक्सपीरियंस है तो उनको पहले चांस दिया जाएगा। सैलरी का हिसाब किताब यहाँ पे दिया हुआ है। 12 घंटे की ड्यूटी के हिसाब से सैलरी यहाँ पे मेंशन है। सिलेक्शन के लिए CV चाहिए जो अपडेट हो और एक वीडियो चाहिए फोकलिफ्ट ऑपरेटर का काम करते हुए। ये 2 चीज़ें आपको भेजना ज़रूरी है। इसमें ड्यूटी 12 घंटे की है। अकोमोडेशन मिलेगा, ट्रांसपोर्टेशन, मेडिकल, इंश्योरेंस वगैरह कंपनी की तरफ से दिया जाएगा और 21 से 40 एज लिमिट है। दोस्तों, वीडियो ध्यान से देखिए। वीडियो के अंदर कंपनी का नाम, कहाँ की जॉब है, सब लिखा हुआ रहता है। कितनी सैलरी है, क्या पोजीशन है, उस जॉब के लिए कंपनी को कितना एक्सपीरियंस चाहिए, कितने घंटे की ड्यूटी है, सब कुछ वीडियो में दिखा दिया जाता है। तो आप ध्यान से देखें। और जो रिटर्न कैंडिडेट हैं वो एग्ज़िट पेपर याद रखें। अपने पिछले वाले वीज़ा की कॉपी, एग्ज़िट पेपर की कॉपी डॉक्यूमेंट के साथ भेजना ना भूलें। उसके बाद ये भी सऊदी का है। शायद ये इससे पहले वीडियो में बता चुका हूँ। ये काम भी अब भी अवेलेबल है। अगर किसी के पास एक्सपीरियंस है तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। डीजल मैकेनिक हैं, इलेक्ट्रिकल पंप टेक्नीशियन हैं। ये दोनों की सैलरी फ़िक्स नहीं है, उनके एक्सपीरियंस के ऊपर डिपेंड करता है कि कंपनी उनको कितनी सैलरी ऑफ़र करेगी। फायर अलार्म टेक्नीशियन चाहिए और मैकेनिकल इंजीनियर। फायर अलार्म टेक्नीशियन का क्या करना है यहाँ पे दिया हुआ है और जनरल मैकेनिकल इंजीनियर को क्या करना है वो यहाँ पे दिया हुआ है। इसमें 10 घंटे की ड्यूटी है। अकोमोडेशन, ट्रांसपोर्टेशन, मेडिकल, इंश्योरेंस वगैरह कंपनी की तरफ से दिया जाएगा। अगर आप किसी जॉब के लिए इंटरेस्टेड हैं तो CV सेंड करने से पहले एक बार उसको चेक कर लें और उसमें जो फ़ोन नंबर दिया हुआ है वो चल रहा है कि नहीं, जिस कंपनी में आपने पहले काम किया है उसका नाम लिखा हुआ है कि नहीं, जिस जॉब के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं वो उसमें मेंशन है कि नहीं है, सब चेक करने के बाद ही अपना CV सेंड करें। उसके बाद ये भी काम नया आया है, सऊदी का काम है, CV सिलेक्शन है। इलेक्ट्रीशियन चाहिए, 1400 रियाल सैलरी मिलेगी। इसमें जो भी सैलरी बताई जा रही है इंक्लूडिंग फूड है, यहाँ पे दिया हुआ है। मेंटेनेंस मैकेनिक चाहिए, 1400 रियाल सैलरी मिलेगी। कंडीशन एंड रेफ्रिजरेशन टेक्नीशियन 30 लोग चाहिए, 1400 रियाल सैलरी मिलेगी। प्लम्बर चाहिए 1200 रियाल सैलरी। पेंटर चाहिए 8, 1200 रियाल सैलरी। इलेक्ट्रॉनिक टेक्नीशियन चाहिए 12 लोग, 1400 रियाल सैलरी। एलिवेटर टेक्नीशियन चाहिए 8, 1400 रियाल सैलरी। हैवी ड्राइवर चाहिए 10, 1400 रियाल सैलरी मिलेगी। इसमें 8 घंटे की ड्यूटी है। अकोमोडेशन, ट्रांसपोर्ट, मेडिकल, इंश्योरेंस वगैरह हर कंपनी देती है, इसमें भी मिलेगा। कुछ लोगों की शिकायत है, सुबह से लेकर शाम तक फ़ोन करते हैं, फ़ोन कनेक्ट नहीं होता है। मैं आपको बता दूं, इतने ज़्यादा फ़ोन आते हैं कि सुबह से लेकर शाम तक कंटिन्यू फ़ोन बिज़ी रहता है। अगर आपका फ़ोन कनेक्ट नहीं हो पाता है तो जिस जॉब के लिए आप इंटरेस्टेड हैं अपने डॉक्यूमेंट्स डिस्क्रिप्शन में मेल ID दिया है उस पर भेज दीजिए। जहां तक हो सके जल्द से जल्द आपके मेल का रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। अगर आज की इस वीडियो में आपके लिए कोई जॉब नहीं थी तो थोड़ा वेट कीजिए, और भी बहुत सारी जॉब आने वाली हैं। हो सकता है आज शाम को या कल शाम तक नए जॉब की वीडियो पोस्ट हो जाएगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए। लाइक बिल्कुल फ्री है, उसका कोई पैसा नहीं लगता है। अपना कीमती समय निकालकर वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जॉब की जानकारी के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।